सो गाइस वेलकम टू योर चैनल रासल वर्ल्ड। तो गाइस फिन करने वाले बहुत ही स्पेशल एंट्रेंस इस साल रसोमीनिया के अंदर AEW कितना पैसा दे रही थी एल्ट को AEW के अंदर आने के लिए, और इस हफ्ते स्मैकडाउन में कितनी व्यूअरशिप मिली। तो गाइस आज की इस एपिसोड में हम ये तीन टॉपिक को कवर करने वाले हैं। तो गाइस वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगी, इसे लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। सो गाइस हम सबसे पहले बात कर लेते हैं इस हफ्ते स्मैकडाउन में कितनी व्यूअरशिप मिली। तो गाइस रॉयल नंबर के बाद पहला स्मैकडाउन ही था, और ये स्मैकडाउन को WWE स्पेशल नाम भी दी थी सुपर स्मैकडाउन। और एपिसोड भी काफ़ी अच्छा था, हमने देखा था रोमन रिंग ने बैरन कॉर्बिन डॉग फूड भी खिलाया था, इंटर कॉन्टिनेंटल चैंपियन बने थे हमारे ब्रॉन स्ट्रोमैन। काफ़ी अच्छा एपिसोड था इस हफ्ते स्मैकडाउन का भी। और गाइस लेकिन व्यूअरशिप की बात करें तो व्यूअरशिप हो चुकी है थोड़ी सी डाउन। तो गाइस पिछले हफ्ते जो स्मैकडाउन की व्यूअरशिप मिली थी वो थी 2.448 की, लेकिन गाइस इस हफ्ते स्मैकडाउन का व्यूअरशिप मिली है 2.424 की। तो गाइज इस हफ्ते WWE को स्मैकडाउन से नुकसान तो हुआ, लेकिन उतना भी बड़ा नुकसान तो नहीं हुआ है। तो गाइज बात करते हैं अपनी दूसरी स्टोरी की तरफ। तो आखिर AEW कितना पैसा ऑफर की थी एज्ड को AEW के अंदर आने के लिए। तो गाइज एज ने विंस मैकमैन से गुस्सा कहा कि AEW ने उन्हें ऑफर की थी $3 मिलियन पर ईयर। सो गाइज उसके बाद WWE ने भी एज को $3 मिलियन का ऑफर दिया और एज ने एक्सेप्ट भी कर लिया। और गाइज उस डील के हिसाब से एज 25 बार अपेयरेंस करने वाले हैं साल में, और वो 3 मैच रसल भी करने वाले हैं साल में WWE के अंदर, उसमें से 1 मैच वो रॉयल नंबर पर रसल भी कर चुके हैं। तो गाइज इस साल हमें एज का 2 मैच और भी देखने को मिलेगा। सो गाइज हम बात कर लेते हैं अपने फाइनल स्टोरी की तरफ। तो गाइज ब्रेट वाइट ने खुद से टीच कर दिया कि रसोमीनिया में करने वाले अपने एक स्पेशल इंटरेस्ट। तो गाइज सोशल मीडिया पे तो ब्रेट वाइट अजीब अजीब पोस्ट करते रहते हैं, रिसेंटली उन्होंने जो पोस्ट किया है अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर, आप अपने स्क्रीन के ऊपर देख भी सकते हैं। इसमें उन्होंने लिखा है टाम्पा में ऐसा कोई आदमी जो कि हेल्प कर सकता है मैक एंड्रिक को मॉन्स्टर ट्रक बनाने के लिए। तो गाइस इसका मतलब मैं आपको बताता हूँ। तो गाइस आप में से काफ़ी लोगों को बात तो समझ में नहीं आएगी। तो गाइस टाम्पा वही जगह है जहाँ होने वाला रसोमीनिया 36। अब बात करें कैंड्रिक की, तो इसका मतलब एक कार का नाम है, और वो होगी ब्रेट वाइट के पास, और वो उसे बनाना चाहते हैं मॉन्स्टर ट्रक। तो कहीं इससे हमें साफ साफ पता चल रहा है कि ब्रेट वाइट बताना चाह रहे हैं कि वो रसोमीनिया पर अपना एंट्रेंस करने वाले मॉन्स्टर ट्रक के ऊपर। सो गाइस ये फिन का पहला रसोमीनिया होने वाला WWE के अंदर अपना डेब्यू करने के बाद। और गाइस रसोमीनिया में तो काफ़ी सारे बड़े मैच हमें देखने को मिलते हैं या और बड़े इंटेंस में देखने को मिलते हैं। और WWE के अंदर हम रसोमीनिया के इंटेंस की बात करें तो हमें काफ़ी औसम इंटेंस में देखने को मिल जा सकते हैं। सो गाइस इस साल हमें अगर देखने को मिला था फिन आते हैं मॉन्स्टर ट्रक के साथ, तो काफ़ी ज़्यादा मज़ा भी आएगा उनका इंटेंस देखने को भी। और गाइस ये बात को खुद से टीच कर दिया था फिन ब्रेट वाइट ने। सो गाइज आप भी मुझे कमेंट करके जरूर बताएं कि आप रसोमीनिया के लिए एक्साइटेड है कि नहीं। तो गाइज यही थी आज की वीडियो। सुना तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी करते हुए जाइएगा।